चैनल एक्सप्लोरर चैनल। तो आज आया हूँ फतेहपुर के जंगल पे। पिंची ओके गाइस, क्या हाल है आप सबके। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज साइकिल लेके निकले हैं। काफ़ी टाइम हो गया था, साइकिल नहीं लेके थे। तो थोड़े आई थॉट की ज़रा साइकिल ही ले चलें। लेट्स सी, वहीं निकलेंगे अपना फतेहपुर। काफ़ी अच्छा लग रहा है गाइस, मॉर्निंग में सुबह सुबह आके। अभी 7 बज रहा होगा, 7 साढ़े 7। ओके गाइस, ये है रास्ता फतेहपुर का। यहाँ से अंदर निकलेंगे हम लोग। आई होप यू कैन सी। अंदर ही मिलते हैं आपको गाइस। ये है रास्ता। इसको 52 डाट भी बोलते हैं, 52 डाट ही है शायद। आई होप। Yes, this is 52 डाट। चलते अंदर को। ओके, जंगल के अंदर आ चुके हैं। अभी सामने एक हॉल्ट लेंगे, देन विल गो अहेड।
चलिए चलते हैं आगे को, आगे 5-6 किलोमीटर और चलते हैं, देन विल गेट बैक। स्टे विद मी, टेक केयर। रोड बन गई है आई थिंक कि दोबारा यार, ऐसा लगता है मुझे कि रोड बना रखी है दोबारा, ना इतनी अच्छी तो थी नहीं। गाइस खाली पेट मत आना, ब्रेकफास्ट करके थोड़ा बहुत। मैं आया हूँ खाली पेट, अब मुझे लग रही है भूख हल्की हल्की। ये है आई थिंक ये कि एक विलेज को जाते हैं, सम सॉर्ट ऑफ विलेज, बसानी बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको, नॉट श्योर। नेक्स्ट टाइम वी विल डेफिनेटली गो टू बसानी विलेज, बट फॉर नाउ we'll return back from here. Okay. Okay. Alright guys, तो अपन का यहाँ पे हो चुका है ट्रैक कंप्लीट। ये है हल्द्वानी से आपका अप्रॉक्सीमेटली मान सकते हैं 7-8 किलोमीटर, 7-8 किलोमीटर वापस जाना हो जाता है 16-17 किलोमीटर, इतना ही है। दिस इज़ वेयर यू कैन कम एंड डू साइकिलिंग, गुड प्लेस। ट्रैफिक से काफ़ी हट के मेन रोड से कट जाते हैं हम, सही है फॉर साइकिलिंग, ऑल्सो फॉर लाइक आप रनिंग वगैरह भी करते हैं तब भी सही है। ओके, सो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टाइम। आई होप यू लाइक दिस, इफ़ यू डू देन डू सब्सक्राइब, एंड और वीडियोज़ आते रहेंगी MTB साइकिलिंग की। ओके, फॉर दैट स्टे ट्यून, सी या, बाय बाय।